क्या आप जानते हैं जहां भारत में एक बिल्डिंग बनाने के लिए कई महीने या कई सालों का समय लग जाता है, वहीं चीन मात्र एक ऐसा देश है जिसने एक 10 मंजिला इमारत को महज 28 घंटे और 45 मिनट में ही बनाकर तैयार कर दिया। तो आखिर चीन कुछ ही घंटों में इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग कैसे बना लेता है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में चाइना ने चांगशा शहर में स्थित द लिविंग बिल्डिंग को मात्र कुछ ही घंटों में बनाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया, जिसे बनाने के लिए मॉड्यूलर कंस्ट्रक्शन तकनीक का उपयोग किया गया था, जिसमें पहले से ही बने प्री फैब्रिकेटेड हिस्सों को बिल्डिंग बनाने वाले साइट पर ले जाकर एक के ऊपर एक असेंबल कर दिया जाता है। और वही आजकल चाइना में 3D प्रिंटिंग हाउस तकनीक का भी उपयोग किया जाता है, जिसमें खास तौर पर डिजाइन की गई 3D प्रिंटिंग मशीन में निर्माण सामग्री जैसे कि कंक्रीट या खास प्लास्टिक को लेयर बाय लेयर जमा करके घर की दीवारें और अन्य स्ट्रक्चर्स बनाई जाती है। तो दोस्तों, क्या भारत में भी इस तकनीक का उपयोग करना चाहिए? कमेंट में जरूर बताएं।